टारगेट विद रमेश सर में स्वागत है। ब्रेकिंग न्यूज़ है। यूपी ट्रिपल एससी ने कनिष्क सहायक टंकण परीक्षा का कार्यक्रम जारी कर दिया है। आइए इसको हम लोग देख लेते हैं। ये यूपी ट्रिपल एससी 2016 के कनिष्क सहायक जो परीक्षा देकर जो टाइपिंग का इंतजार कर रहे छात्रों के लिए खुशखबरी है। 4 साल बीत गए हैं, अब 4 साल से अधिक का समय हो गया है और अब इसका टंकण की परीक्षा का कार्यक्रम यूपी ट्रिपल एससी ने जारी किया है। चुनावी वर्ष है, इसलिए ये सब चीज़ें आपको अब दिखाई पड़ना शुरू हो जाएंगी। आइए देख लेते हैं। कंप्यूटर ऑपरेटर का कनिष्क सहायक की टंकण परीक्षा का कार्यक्रम तय हुआ। यूपी ट्रिपल एससी यूपी पीएसएससी 21 जून को कंप्यूटर ऑपरेटर, 23 जून से कनिष्क सहायक की परीक्षा। ये यहाँ पे इसका कार्यक्रम हम पूरा डिटेल में देख लेते हैं। कोविड महामारी की दूसरी लहर कमज़ोर पड़ने के साथ अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने अपनी सक्रियता बढ़ा दी है। द्विस्तरीय परीक्षा प्रणाली के अंतर्गत प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यानी पीईटी पेट के लिए आवेदन मांगने के बाद लंबित परीक्षाओं में से 2 की तिथियों का ऐलान कर दिया है। लंबित परीक्षाओं में से 2 की तिथियों का ऐलान कर दिया है। इससे करीब 1666 रिक्त पदों को भरने की कार्रवाई आगे बढ़ सकेगी। आयोग के परीक्षा नियंत्रक दिनेश ने बताया है कि कंप्यूटर ऑपरेटर सामान्य चयन परिभर्ती 2016 की लिखित परीक्षा में आहर पाए गए अभ्यर्थियों की टंकण परीक्षा 21 जून को कराई जाएगी। कंप्यूटर ऑपरेटर सामान्य चयन भर्ती 2016 की टंकण की परीक्षा 21 जून को कराई जाएगी और 79 रिक्त पदों के लिए करीब 450 अभ्यर्थी टंकण की परीक्षा के लिए चयनित हुए थे। इसी तरह कनिष्क सहायक सामान्य चयन भर्ती 2019 सामान्य चयन भर्ती 2019 की लिखित परीक्षा में आहर पाए अभ्यर्थियों की टंकण परीक्षा 23 जून को होगी। इसमें 1587 रिक्त पदों के लिए करीब 13,500 अभ्यर्थियों को टंकण की परीक्षा के लिए चयनित हुए थे। परीक्षा नियंत्रक ने कहा है कि अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र व प्रवेश पत्र के संबंध में आयोग की वेबसाइट के माध्यम से अलग अलग जानकारी दी जाएगी। आप लोग यूपी ट्रिपल एससी की वेबसाइट या फिर इसी चैनल को विजिट करते रहें। तो अगर आप यूपी ट्रिपल एससी या वनडे या यूपीएससी किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करते हैं तो इस चैनल के माध्यम से आपको सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की पल पल की अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से प्रदान की जाती है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। धन्यवाद।